Hello everyone, I hope you all are doing good. My name is Pradeep. I welcome you all in this learning session from Sun Valley School. Dear students, in our last live class, already we have started the new chapter, that is chapter number 9, and the title of the chapter is the To the Amazon. So in our last live class, already we have started this chapter and have done these activities, these couple of activities. And many of you have told that ki which activity do you like most and why. Also, you told about your adventurous trip, where you want to go. Thereafter, after this couple of activity, now we all are supposed to read the chapter, read and understand the chapter. So in this session, today I'm going to explain the chapter, explain the paragraph in Hindi as well as to a language so that you all can easily understand. So let us read the chapter. This is chapter about the Jad. Jad is a person. Jad is the name of a person who is all set to go on expedition to the Amazon. Jad is a person who is an explorer. जो कि एक explorer है. एक सर्चर है, रिसर्च करने वाला पर्सन है, खोज करता है, खोज करने वाला व्यक्ति है. एंड ही इज ऑल सेट टू गो ऑन एक्सपेडिशन टू द अमेज़न. और वो कहां पे जाने के लिए तैयार है? ही वाज गोइंग ऑन एन एक्सपेडिशन. एक्सपेडिशन मींस एक तरीके से खोज के लिए, भ्रमण के लिए. अमेज़न रिवर. अमेज़न इज द नेम ऑफ द रिवर. इट इज द लार्जेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड एज पर इट्स वैल्यूम. इफ वी टॉक अबाउट द value, as per the volume of the river, Amazon river is the biggest river in the world. Suleiman was really excited because his elder brother, an explorer, was about to go on an exciting expedition. Suleiman is the younger brother of Zaid. Suleiman is the younger brother of Zaid. Jo Suleiman hai, wo Zaid ka chota bhai hai. He was really excited. वो बहुत ही ज्यादा excited था. क्यों? Because his elder brother, an explorer, was about to go on an exciting expedition. जो उसका बड़ा भाई जैब जो था, जो कि एक खोजकर्ता था, जो कि एक research करने वाला व्यक्ति था, he was about to go on exciting expedition. वो बहुत ही रोमांच से भरे हुए, बहुत exciting expedition पे, बहुत ही रोमांच से भरे हुए भ्रमण के लिए जाने वाला था, खोज के लिए जाने वाला था. He was going to travel across the largest river in the world. जो उसका भाई जैद था, he was going to travel across the largest river in the world. वो जो दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, उसको cross करने जा रहा था. He was going across that river. Do you know the name of the river? Already it has been revealed as a title of the chapter. Obviously, it's Amazon. At the beginning also I told you all. The biggest, the largest river in the world is the Amazon. That means ki his brother Zaid was going across the largest river in the world. That was the Amazon. Beta, here one for all your kind information. Amazon river jo hai, wo iski jo volume hai, it due to its volume, it is known as the longest, the largest river of the world. But if we talk about the length, as per the length of the river, Neel Nadi, that jo Neel Nadi hai, that is known as the largest, longest river in the world. Yahan pe kuch confusions rehti hai. Neel Nadi aur Amazon ke lekar ke confusions hai, usko aap log ko dhyan rakhna hai. Uske beech mein jo Neel Nadi hai, wo as per the length, accordingly to length, Neel Nadi is the longest river in the world. But jo Amazon river hai, as per its volume, it is the largest river in the world. So we all need to remember these both of the fact. Amazon river in the South American continent. It is the Amazon river in the South American continent. That means ki Amazon river is located in the South American continent. Jo Amazon river hai wo South American continent mein upasthit hai. The Amazon originates from the Andes mountain and drains into the Atlantic Ocean. Jo Amazon river hai, इसको उत्पत्ति कहां से होता है, कहां से ओरिजिनेट होता है? इट्स ओरिजिनेट्स फ्रॉम द एंडीज माउंटेन. एंडीज माउंटेन से इसकी उत्पत्ति होती है एंड ड्रेन्स टू द एटलांटिक ओशन, और महासागर जो अटलांटिक महासागर है वहां पे जाके मिलती है.
along the way, रास्ते में, it flows through five countries, ये पांच देशों से होकर के बहती है. वो इतनी लंबी है कि this river flows through five countries, ये पांच अलग अलग देशों से होकर के बहती है. Here is the name of that countries: Peru, Brazil, Venezuela, Ecuador, and Bolivia. These are the countries जिससे ये Amazon River जिससे होकर के बहती है, गुजरती है. It is almost 6,400 kilometers long, and at some places it is up to 11 kilometers wide. It is almost 6,400 kilometers long. ये करीब जो 6,400 लंबी नदी है. And at some places और कुछ जगहों पे it is up to 11 kilometers wide. ये करीब 11 kilometer चौड़ी है. It is so wide that similar to a sea. जो ये इतनी wide है कि ये समुद्र की जैसे दिखती है. It is impossible to see one river bank from the other. It is so wide. वो इतनी ज़्यादा चौड़ी है कि it is impossible to see. ये देख पाना असंभव सा है. क्या देख पाना असंभव सा है? It is impossible to see one river bank from the other. एक किनारे से रिवर के जिस नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे को देख पाना असंभव सा है. ये इतना ज्यादा वाइड है, इतना ज्यादा चौड़ी है. सो दिस इज द शॉर्ट नोट अबाउट द अमेज़न रिवर. नाउ वी हैव टू रीड द कन्वर्सेशन बिटवीन जाद एंड सुलेमान, जो कि इस चैप्टर का जिस्ट है, जो कि हमें इस चैप्टर में जानना है. एंड थ्रू द कन्वर्सेशन बिटवीन देम ऑल्सो वी विल बी टॉकिंग मोर अबाउट द अमेज़न रिवर. सो दिस चैप्टर, जो ये कन्वर्सेशन है, इसको कई सारे सीन में डिवाइड किया गया है. सो लेट अस रीड द सीन वन, वेयर सुलेमान्स ब्रदर जाद इज बिजी एट वर्क. सुलेमान्स वॉक्स इनटू द रूम. ये सीन वन ऐसा है जब जो सुलेमान का ब्रदर जाद जो है, ही वाज बिजी एट हिज वर्क. वो अपने किसी काम में बिजी था, हो सकता है वो तैयारी कर रहा हो. उसी बीच सुलेमान वॉक्स इनटू द रूम. सुलेमान जो है उसके रूम में प्रवेश करता है. तो क्या होता है? We would be talking the conversation. When Suleiman walks into the Jad's room, Suleiman said, "Hello, bhai, can I speak to you for a minute?" "Hello, bhaiya, can I speak to you for a minute?" "Kya main aapse ek minute baat kar sakta hu?" Jad replied. Jad ne reply kiya, kya kaha? "Hey, Suleiman, what is it?" "Haan, Suleiman, what is it? Kya hai?" Suleiman told, I want to ask you something about the Amazon. I want to ask you. मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ. About the Amazon. Amazon के बारे में. मैं आपसे Amazon के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ, कुछ जानना चाहता हूँ. Then Jack speaks, sure, you can ask. आप तो कहते हैं ना, हाँ बिल्कुल जरूर. Then Suleiman asked, How is it so large? ये आखिर इतना बड़ा कैसे है? सुलेमान is the younger brother of Jad. Obviously बात है, जब बच्चे छोटे होते हैं तो बहुत सारे questions आते हैं. They ask many questions, like you all. आप लोग भी तो कुछ questions पूछते हैं during your live class. आप लोग भी कुछ बच्चे बहुत पूछते हैं, कुछ बच्चे शायद पूछना ही बंद कर देते हैं. But whenever you talk about your families, वहाँ पे बहुत सारे questions, कोई डर नहीं. You ask many questions from your elder one. So in the same way, Suleiman asked, "How is it so large? ये आखिर इतना बड़ा क्यों है?" In response, Zach told, "There was two reasons. इसके दो reason हैं. Firstly, it is located right at the equator. जो ये है equator के right side में उपस्थित है. Let us wait. Actually, there is a lots of noise from the road. Zach told, "There are two reasons. इसके दो reason हैं. किस चीज के? Why it is so large? Why the Amazon River is so large? The first reason was that he told that it is located right at the equator. ये equator पे located है. Locator पे ये उपस्थित है. Locator means अब आप यहाँ पे पूछेंगे what is equator? Equator means भूमध्य रेखा. ये भूमध्य रेखा पे उपलब्ध है. अब what is equator? आपके EBS के teachers ने आपको बताया होगा. जब आप map कई अगर map आपको दिखाते समय, map के बारे में पढ़ाते समय, हो सकता है टीचर्स ने पढ़ाया हो या पढ़ाएं. इक्वेटर क्या होता है? जो धरती को दो अलग अलग भागों में डिवाइड करती है. जैसे आपका बॉल है, जो सबसे बीच का जो एक लाइन होता है, एक रेखा है, बिल्कुल बीचों बीच से जो काट दिया जाए, बॉल को दो हिस्से में डिवाइड कर दे, तो दैट इज अ इक्वेटर. तो इन द सेम वे आवर अर्थ इज ऑल्सो हैविंग द इक्वेटर. तो जो ये अमेजोन रिवर है, इट इज लोकेटेड एट द
राइट एट इट इज लोकेटेड एट द इक्वेटर, ये इक्वेटर पे ही उपस्थित है, राइट एट द इक्वेटर, ऐसा नहीं है कि राइट हैंड साइड में है, इक्वेटर के इक्वेटर पे ही उपस्थित है. एंड व्हाट इज द अगर इक्वेटर पे उपस्थित है तो इसके पीछे क्या रीजन है, मतलब रीजन इज दैट कि वो इक्वेटर पे उपलब्ध है, बट इक्वेटर पे उपस्थित होने पे क्या प्रभाव पड़ता है. एक्चुअली ऑन द इक्वेटर, जो इक्वेटर जिसमें यानी भूमध्य रेखा पे जो बारिश है वहाँ पे काफी ज्यादा होती है, बिकॉज वहाँ पे जो गर्म हवाएं और ठंडी हवाएं आकर के एक दूसरे से मिलती है, तो ऐसे में वहां पे बारिश ज्यादा होती है. सो लेट अस रीड व्हाट इज देयर इन टू योर बुक. फर्स्टली द फर्स्ट रीजन जैक टोल्ड टू हिज यंगर ब्रदर दैट इट इज लोकेटेड राइट एट द इक्वेटर, ये इक्वेटर पे उपलब्ध है, उपस्थित है. हियर लुक एट दिस मैप, मैप को दिखाते हुए ये बात उसने बोली. इट रेन्स हियर ऑलमोस्ट एवरी सिंगल डे, यानी यहाँ पे प्रत्येक दिन करीब बारिश होती रहती है. मैंने बताया ही कि ऑन द इक्वेटर, एट द इक्वेटर जो गर्म हवाएं हैं और ठंडी हवाएं हैं आपस में मिलती हैं, इसीलिए वहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है. बेटा कुछ नॉइसेस हैं, गाड़ियाँ ज़्यादा चल रही हैं तो उनकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही है. सो इट वुड बी द प्रॉब्लम फॉर अस, कहीं ना कहीं इस रिकॉर्डिंग में ये कहीं ना कहीं व्यवधान क्रिएट कर रहा है, लेकिन क्या कर सकते हैं, वी कैन नॉट कंट्रोल द अदर्स. द सेकेंड रीजन जैक टोल्ड टू हिज यंगर ब्रदर दैट इट इज बिकॉज ऑफ द शेप ऑफ द लैंड अराउंड द रिवर, जो ये रिवर के किनारे जो लैंड का शेप है उसको भी एक दूसरा रीजन बताया. उसका शेप कैसा है, द रिवर बेसिन इज लाइक अ सॉसर, जो रिवर का किनारा है जो बेसिन है वो एक जैसे आपका सूप की तरह होता है, सॉसर की तरह होता है. सॉसर में क्या होता है, व्हेन यू पॉर वाटर इन द सॉसर एवरीथिंग कलेक्ट्स इन द मिडिल, राइट. जब भी आप जो सब मिला के जो धरती का जो किनारा है या जो लैंड है, जो शेप ऑफ द लैंड है वो कैसा है, जब भी वहां पे उस इक्वेटर के इक्वेटर वाले एरिया में काफी बारिश होती है, और क्या होता है जैसे ही बारिश होती है तो वो पूरा इकट्ठा एक मिडिल में ही जाके कलेक्ट हो जाता है. सॉसर में भी इसी तरीके से होता है, व्हेन वी पॉर वाटर इन सॉसर, जब हम सॉसर में वाटर मिलाते हैं डालते हैं तो क्या होता है, एवरीथिंग कलेक्ट्स इन द मिडिल, राइट. इसी तरीके से जो आपका बारिश होती है, सिमिलरली व्हेनेवर इट रेन्स इन द रिवर बेसिन ऑल द वाटर फ्लोज इनटू द अमेजोन रिवर, जब भी बारिश होती है तो रिवर बेसिन्स में सारे जो वाटर्स है वो अमेजोन रिवर में ही चले जाते हैं. इस वजह से एज पर द वैल्यूम अकॉर्ड बेस्ड ऑन देयर वैल्यूम, जो अमेजोन रिवर की वैल्यूम, जो रिवर के जो वाटर के वैल्यूम के बेस पे ही इसको सबसे बड़ी नदी माना गया है, लेकिन लॉन्गेस्ट के लिए आपको नील नदी बोलना पड़ेगा. तो सो अमेजॉन इज द लार्जेस्ट रिवर एज पर द वैल्यू एंड द नील नदी इज द लॉन्गेस्ट रिवर एज पर द लेंथ. सो व्हाट इज नेक्स्ट, सुलेमान जैन ने ये पूरी कहानी बताई, दो रीजन बताए व्हाई द अमेजॉन रिवर इज सो लार्ज. पहला रीजन उसने बताया कि क्योंकि वो इक्वेटर पे उपस्थित है. दूसरा रीजन बताया जो वहां पे बारिश होती है वो पूरा का पूरा अमेजॉन रिवर में ही कलेक्ट हो जाती है, वो अमेजॉन रिवर में ही फ्लो कर जाती है. तो सुलेमान आस्क्ड वन मोर क्वेश्चन, व्हाट ही आस्क्ड, सो विल यू वॉकिंग अलोंग द रिवर बैंक लाइक वी डू एट द बीच, तो जिस तरीके से बीच पे हम लोग बीच के किनारे हम लोग टहलते हैं, सो विल यू बी वॉकिंग अलोंग द रिवर, क्या आप उस रिवर के किनारे से आप लोग टहलते हुए आप लोग भी वॉक करेंगे. इन रिस्पॉन्स जैक टोल्ड, नो सुलेमान, द अमेजॉन रिवर इज सराउंडेड बाय द थिक रेन फॉरेस्ट, हाफ ऑफ द टोटल रेन फॉरेस्ट ऑन आवर प्लैनेट आर इन द अमेजॉन, द ट्रीज हियर आर सो क्लोज टू ईच अदर दैट रेन वाटर कैन समटाइम्स टेक एज लॉन्ग एज 10 मिनट्स टू रीच द फॉरेस्ट फ्लोर, देयर आर नो रोड्स और ब्रिज, वी हैव टू रिलाय ऑन द pack rafts, canoes and boats. That told, no, nahi Suleiman, the Amazon river is surrounded by the thick rainforest. Jo Amazon river hai, ye bahut hi thick rainforest se ghira hua hai. Uske charo or bahut hi thick rainforest hai. Half of the total rainforest on our planet are in the Amazon. Jo hamare planet pe, jitne bhi rainforest hai, uske aadhe se zyada rainforest are in the Amazon. The trees here are so close to each other that rainwater can sometimes take as long as 10 minutes to reach the forest floor. जो यहाँ पे जो पेड़ है, यहाँ पे जो
पेड़ों के बीच में जो दूरी है वो इतना ज्यादा नजदीक है, वो इतना ज्यादा करीब है कि जो रेन वाटर होता है, जो बारिश का पानी होता है, कैन सम टाइम टेक्स एज लॉन्ग, वो करीब इतना समय ले लेता है, अराउंड 10 मिनट्स टू रीच द फॉरेस्ट ऑफ द फ्लोर, उस जंगल के जो फ्लोर तक पहुंचने में ही करीब 10 से ज्यादा मिनट्स ले लेता है। देर आर नो रोड्स और ब्रिज, वहां पे कोई रोड्स या ब्रिज नहीं है, कोई पुल नहीं है, कोई सड़क नहीं है, वी हैव टू रिलाई ऑन द पैक राफ्ट्स, कैनोज एंड बोट्स, हमें कहने का ही शंकुओं यानी जो कैनोज होते हैं या नावों पे या पैकेटों पे रिलाई करना पड़ेगा, भरोसा करना पड़ेगा, डिपेंडेंट होना पड़ेगा। इन दिस रिस्पॉन्स देन सुलेमान टोल्ड, वाओ टेल मी मोर अबाउट द अमेजोन, बहुत अच्छा, टेल मी मोर अबाउट द अमेजोन, हमें अमेजोन के बारे में और कुछ बताओ, आई एम गोइंग टू आस्क माई फ्रेंड्स क्वेश्चन एट द क्विज क्लब टुमारो, जो कल जो होने वाला क्विज क्लब है, आई एम गोइंग टू आस्क मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम माई फ्रेंड्स, मैं अपने दोस्तों से इस अमेजोन के बारे में क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं, प्लीज टेल मी मोर अबाउट द अमेजोन। इन रिस्पॉन्स जैक जैक टोल्ड, वेल आई सजेस्ट यू लुक इट अप इन द इनसाइक्लोपीडिया एंड डू सम रिसर्च ऑन द इंटरनेट, आई डू नॉट हैव द टाइम फॉर ऑल द डिटेल्स। जैक ने क्या कहा, वेल बहुत अच्छा, आई सजेस्ट यू लुक इट अप इन इनसाइक्लोपीडिया, इनसाइक्लोपीडिया एक बुक का नाम है जिसके अंदर आपको मैप यानी दुनिया की मतलब एक तरीके से आप जैसे मैप है तो मैप में आप पर्टिकुलर प्लेसेस के बारे में या किसी बहुत ही हिस्टोरिकल या ज्योग्राफिकल प्लेसेस के बारे में डिटेल में जानते हैं, तो जैद ने सजेस्ट किया कि आप इंसाइक्लोपीडिया के अंदर देखिए एंड डू सम रिसर्च ऑन द इंटरनेट, और इंटरनेट पर थोड़ा सा रिसर्च करो, थोड़ा सा खोज करिए इस अमेजॉन रिवर के रिगार्डिंग। आई डो नॉट हैव द टाइम फॉर ऑल द डिटेल्स, ये सारी डिटेल्स के लिए मेरे पास ज्यादा समय नहीं है। सुलेमान, देन सुलेमान टोल्ड, प्लीज टेल मी अ लिटिल मोर अबाउट द अमेजोन एंड आई विल लीव यू अलोन, जैसे छोटे बच्चे करते हैं इन द सेम वे। सुलेमान ने माना नहीं, वो जैद से फिर से कहा, नहीं प्लीज टेल मी अ लिटिल मोर अबाउट द अमेजोन, मुझे अमेजोन के बारे में बस थोड़ा सा ही और बता दो, एंड आई विल लीव यू अलोन, और फिर उसके बाद मैं आपको अकेले छोड़ दूंगा। देन व्हाट हैपेंड, उसके बाद का जो है नेक्स्ट दूसरा सीन आता है, जैद ओपन्स अ फ्यू वेबसाइट ऑन हिज कंप्यूटर। जैद क्या करता है, He open a few website, वो अपने computers में कुछ websites को open करता है, to show his younger brother Suleiman, Suleiman को दिखाने के लिए अपने websites, अपने computers में कुछ websites को open करता है, और कहता है, well here are some interesting facts, अच्छा यहाँ इधर देखो, यहाँ पे कुछ interesting facts हैं, कुछ रोचक तथ्य हैं, यानी रोचक तथ्य को दिखाते हुए ये बोलता है। In the third scene, Zach points to be pictures on his computer screen. जो कुछ interesting facts थे, उनको दिखाते हुए Zach ने क्या किया? कुछ pictures को point out किया, जो कि उनकी computer, जो कि उसके computer screen पे दिखाई पड़ रहा था। This here is the biggest tree in the Amazon rainforest. It is called the tapok tree. This is the water lily of the Amazon. These have very large leaves that lie flat on the water. Jad told about the kapok tree. ये kapok tree क्या है? It is the biggest tree in the Amazon rainforest. Rainforest का ये सबसे बड़ा tree है. And also he told about the water lily. By showing the picture of the water lily, he told that कि these have very large leaves that lie flat on the water. जो water lily के leaves हैं, वो इतने बड़े होते हैं और वो पूरी तरीके से वाटर पे यानी जो नदी है जो पानी है उसी के फ्लैट उसी पे पड़े होते हैं, वो बहुत ही लार्ज होते हैं। तो हियर इज अ पिक्चर ऑफ द कैपक ट्री एंड वाटर लिली आल्सो वी कैन सी। देन सुलेमान, इन रिस्पॉन्स सुलेमान रिएक्टेड, हाउ बिग आर दे, कितने बड़े हैं ये। देन जैक टोल्ड, द कैपक ट्री समटाइम्स ग्रोज अप टू 200 फीट, जो कैपक ट्री है वो कई बार करीब 200 फीट के तक ग्रो करती है, बड़ी होती है। Also, water lilies with the leaves as wide as 3 meters have been spotted by explorer. जो explorer के द्वारा, जो खोज करने वाले लोग हैं, उनके द्वारा ये खोज किया गया है कि जो water lilies के जो leaves हैं, water lilies यानी नीलकमल आप कह सकते हैं, जो नीले कलर के water lilies होते हैं, blue water lilies. तो blue water lilies यानी नीलकमल, यानी water lilies के जो leaves हैं, इसको जो खोज करता है, जो खोजने वाले लोग हैं, जो रिसर्च करने वाले लोग हैं, उन लोगों ने इवन इतना तक स्पॉट किया है, करीब 3 मीटर चौड़ा तक उन्होंने स्पॉट किया है, पाया है। समटाइम्स कई बार
The lakes in the rainforest are covered by water lilies with not a spot of water visible. Look at this picture. By showing this picture, इस picture को दिखाते हुए जो ज़ायद है वो सुलेमान से कहता है कि कई बार जो रेन फॉरेस्ट जो होते हैं वो पूरी तरीके से वाटर लिलीज के लीप्स से ही कवर्ड होते हैं. That कि लेक्स इन द रेन फॉरेस्ट जो कई सारे लेक्स होते हैं, कई सारे लेक्स जो होते हैं वो जो लेक्स होते हैं वो वाटर लिलीज के जो लीप्स के द्वारा ही कवर होते हैं. वो कहीं पे भी थोड़ा सा वाटर मतलब वी कैनॉट स्पॉट ए वाटर विजिबल, यानी जो वाटर है बिल्कुल भी विजिबल नहीं होता उस लेक्स में. और इस पिक्चर को दिखाते हुए कहता है then Suleiman reacted, so how will you get there and what are you going to do there? So how will you get there? तो आप वहां पहुंचेंगे कैसे and what are you going to do there? और आप लोग वहां पे करने क्या करने वाले हैं? Then Jack told, well we fly to Lima. हम Lima के लिए उड़ान भरेंगे. The capital of Peru, the capital of Peru is this Monday. The Jack told, well we fly to Lima, the capital of Peru this Monday, and by this time next week we will be traversing the rainforest in the Amazon. It's a long sentence. तो पूरे sentence को एक बार पढ़ने के बाद हम लोग इसको समझते हैं क्या कहता है जैद. जैद कहता है कि हम लोग लाइमा के लिए उड़ान भरेंगे, that is the capital of Peru, जो कि पेरू का एक राजधानी है. On this Monday, यानी इस Monday को, इस सोमवार को हम लाइमा के लिए उड़ान भरेंगे, that is the capital of Peru. And by this time next week, यानी अगली सप्ताह इस समय जो अभी समय हो रहा है, we will be traversing the rainforest in the Amazon. यानी यहाँ पे traveling, traversing means भी आपका traveling ही होता है. Traveling through the rainforest in the Amazon. यानी जो we will be जो by the this time in the next week we will be traveling through the rainforest in the Amazon. वो rainforest से होते हुए है हम गुजरेंगे. Then Suleiman reacted, Well, I think you will have to face a lot of difficulties as there are no roads or bridges. What about food? What have you planned? Well, bahut acha. I think you will have to face a lot of difficulties. Aapko bahut sari kathinaiyon ko, bahut sari difficulties ko face karna padega, samna karna padega. As there are no roads and bridges. Jaisa ki wahan pe roads aur bridges nahi hai. Is wajah se aapko bahut sari difficulties ko face karna padega. What about food? खाने के बारे में क्या है? What have you planned? आपने क्या प्लान किया है? Then Jack told, well, there will be difficulties. हाँ, बिल्कुल वहाँ पे difficulties होंगी, मुश्किलें होंगी. But that is what all the fun is about the Suleiman. Suleiman वही तो मजे है, वही तो वहाँ की जो that is there will be the difficulties. Suleiman वहाँ पे difficulties तो होंगी, मुश्किलें तो होंगी. But that is what all the fun is about. वही तो चीज है जो बहुत ही रोमांचकारी है, वही तो फन है, वही तो मजे की बात है. वी विल बी ट्रैवलिंग अप टू 10 माइल्स अ डे ऑन फुट. हम पैदल ही करीब 10 माइल्स प्रतिदिन चलेंगे. हाउएवर हालांकि वी वोंट बी एबल टू गेट फार जस्ट बाय वॉकिंग. हम इसको पूरी तरीके से पैदल ही चल के नहीं पार कर सकते. सो देयर विल बी अ बोट्स एज वेल. वहां पे कुछ बोट्स भी होंगे, यानी नाव भी होंगे. वी आर कैरिंग फूड टू. बिसाइड्स देयर आर ओवर 300 वैरायटीज ऑफ फ्रूट्स That's grow in the rainforest, though only 200 of them are edible. हम लोग कहीं ना कहीं फूड्स को कैरी कर रहे होंगे, यानी फूड्स को हम लोग साथ में लेकर जा रहे हैं. और इसके अलावा besides, there are over 3,000 varieties of foods that grow in the rainforest. उस rainforest में जो कि grow होता है, करीब 3,000 किस्म के जो fruits हैं वो वहाँ पे grow करते हैं, जिनमें से केवल 200, around 200 of eatable. 200 फूसी ऐसे हैं जो कि खाए जा सकते हैं, एडिबल है. दैट इज एबल टू बी ईट. इन रिस्पॉन्स सुलेमान टोल्ड, आर यू टेकिंग योर कैमरा, टेक पिक्चर्स ऑफ द एनिमल्स एंड बर्ड्स इन द रेन फॉरेस्ट. आई एम श्योर देयर वुड बी क्वाइट अ फ्यू ऑफ देम. सुलेमान पूछता है, आर यू टेकिंग योर कैमरा, क्या आप अपना कैमरा लेके जा रहे हैं? क्या आपने अपना कैमरा लिया है? Take pictures of animals and birds in the rainforest. Rainforest में आप animals और birds के pictures को लीजिएगा, खींचिएगा. I'm sure that would be the quite a few of them. वहाँ पे मुझे विश्वास है कि वहाँ पे जरूर कोई ना कोई होगी. In response, Jack told, the Amazon is home to the largest number of the bird species. जो Amazon है, ये largest number of birds, यानी बर्ड्स की विभिन्न प्रजाति, स्पीशीज मतलब एक तरीके से प्रजाति, किस्म, बहुत ही लार्जेस्ट नंबर ऑफ
किस्म के बर्ड्स का एक तरीके से होम है. लुक एट दिस ब्रोशर, ये ब्रोशर दिखाता है, ब्रोशर दिखाते हुए कहता है इट इज इट लिस्ट सम ऑफ द यूनिक स्पीसीज फाउंड इन द अमेजोन. ये कुछ बहुत ही यूनिक, बहुत ही अनोखी प्रजाति पाई जाने जो जो कि अमेजोन में फाउंड की जाती है, अमेजोन में पाई जाती है, उसका ब्रोशर है. यू कुड सी, यू कुड यूज इट फॉर द योर क्विज क्लब. आप अपने क्विज क्लब के लिए इसको यूज कर सकते हो. सुलेमान, वाओ दीज पिक्चर्स आर स्पेक्टुलर, मतलब दीज पिक्चर्स आर अमेजिंग, बहुत ही शानदार पिक्चर्स है, बहुत ही अच्छा लग रही है. एंड दिस इज द व्यू ऑफ द ब्रोशर, इस ब्रोशर को दिखाते हुए बोलता है. और यही वो ब्रोशर है, वी वुड बी डिस्कसिंग अबाउट दिस ब्रोशर इन ड्यूरिंग द लाइव क्लास. सो ऑल्सो वी वुड बी टॉकिंग अबाउट डिफरेंट species of these animals or birds in the during the live class. So let us come on the conversation what was happening between the Suleiman and Jair. To brochure ko dikhata hai har kuch prajati ke jo different species kinds of animals hai uske bare mein batata hai Jair Suleiman ko. Tabhi Suleiman kehta hai what is that, is ek particular picture pe ko indicate karte hue puchta hai aakhir ye kya hai, what is in that, isme kya hai, what is in that, इसमें क्या है. दैट इज अ फिशिंग गियर ऑफ द एक्सपेडिशन, किसी एक पिक्चर को दिखाते हुए पूछता है इसमें क्या है. तो जैद क्या बोलता है, दिस इज अ फिशिंग गियर फॉर द एक्सपेडिशन, ये फिशिंग गियर है खोज करने के लिए. मतलब वहां पे जो सामान रखा था सुलेमान, मतलब जैद के बैग में जो भी वहां पे उसके रूम में जो सामान था उस रूम पे इकट्ठा को इंडिकेट करते हुए पूछता है कि ये क्या है, उस ब्रोशर में नहीं. तो जैद क्या कहता है कि दिस इज अ फिशिंग गियर, ये फिशिंग गियर है फॉर द एक्सपेडिशन, खोज करने के लिए, जो कि दैट इज यूजफुल ड्यूरिंग द एक्सपेडिशन. वी विल ट्राइंग टू कैच फिश. देर आर ओवर 300 डिफरेंट टाइप्स. डू यू रिमेंबर द प्रोग्राम वी वॉच्ड ऑन द टेलीविजन व्हेन यू सॉ पिरंस द फ्लैश ईटिंग फिश, दे आर फाउंड इन द अमेजोन. बेटा यहाँ पे जो आपका बुक है बहुत प्रॉपरली नहीं स्कैन हो पाया है, इस वजह से यहाँ पे कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है कि वट इज देयर. बट इसमें क्या है जो जैद कहता है, जैद एक पर्टिकुलर मतलब याद कहता है कि ये एक फिशिंग गियर है एंड वी विल बी ट्राइंग टू कैच द फिश, हम फिश को मछलियों को पकड़ने में की कोशिश करेंगे. देर आर ओवर 300 डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स, वहां पे करीब 300 से ज्यादा तरह की मछलियां हैं. डू यू रिमेंबर द प्रोग्राम, क्या आप उस प्रोग्राम को ध्यान रखते हैं. वी वॉच्ड ऑन द टेलीविजन व्हेन यू सॉ पिक्चर, जब हम एक ऐसे मतलब ये दिस इज द टाइप ऑफ अ फिश, एक ऐसे मछली की तरह मछली के बारे में देख रहे थे. That eat flesh, that is a flesh eating fish, जो कि एक flesh खाने वाली, मांस खाने वाली fish है. They are found in the Amazon. वे जो मछलियाँ हैं उस तरह की मछलियाँ, they found in the Amazon. वो Amazon में ही पाई जाती है. That means it's a very dangerous. Amazon river को होते हुए जाना था. वो flesh eating fish are there also. There are many different animals जिससे कहीं ना कहीं जो कि मांस खाते हैं. तो ऐसे में obviously it was very adventurous. सुलेमान क्या बोलता है, wow amazing. Wow, बहुत ही अच्छा. एंड इन द नेक्स्ट सीन सुलेमान एंड जैद मदर्स वॉक्स इन, तभी बीच में ही सुलेमान और जैद की माँ जो है उस रूम में प्रवेश करती है और कहती है जैद जो हैड कॉल द 20 बॉटल्स ऑफ द मेडिकेटेड क्रीम्स यू ऑर्डर हैव बीन डिलीवर्ड एट द ऑफिस. उसकी माँ कहती है कि जैद जो ने कॉल किया था द 20 बॉटल्स ऑफ द मेडिकेटेड क्रीम, जो मेडिकेटेड क्रीम जो 20 बॉटल्स आपने ऑर्डर किया था, इट हैज बीन डिलीवर्ड एट द ऑफिस, वो ऑफिस में डिलीवर हो चुका है, यानी वो आ चुका है. तभी जैद कहता है ओ थैंक्स मां, आई वाज वंडरिंग व्हाई ही हैड नॉट कॉल मी येट. ओ थैंक्स, थैंक यू मां, आई वाज वंडरिंग, मैं सोच ही रहा था व्हाई ही हैड नॉट कॉल मी येट, वो उसने मुझे अभी तक कॉल क्यों नहीं किया. तभी सुलेमान ऑल्सो रिप्लाइड, सुलेमान गॉट अमेज्ड, बहुत ही सरप्राइज होकर के उसने बोला दैट्स मेनी बट व्हाई, इतने सारे लेकिन क्यों. तभी जैद बताता सुलेमान द इंसेक्ट्स इन द अमेजोन आर गोइंग टू गिव अस अ बैड टाइम, जो अमेजोन रिवर्स के अंदर जो इंसेक्ट्स है, कीड़े हैं, दे आर गोइंग टू गिव अ बैड टाइम, वो बहुत ही हार्म पहुंचाने वाले हैं, बहुत ही परेशान करने वाले हैं हमें. दे विल बी डीलिंग विद स्कॉर्पियंस एंड ट्रिक्स बिसाइड्स 2 million अदर स्पीसीज फाउंड देयर, नॉट फॉरगेटिंग द स्पाइडर्स. Here, look at this website, Suleiman Sridhar. मतलब ये जाद वहाँ पे बताता है कि उस Amazon River में बहुत सारे, बहुत तरह के कीड़े या बहुत different types के animals को face करने जा रहे हैं, जिसके लिए वो it is very necessary. जो वहाँ पे so many medicated cream था, वो that was very necessary.
और वहां पे कहीं ना कहीं स्पाइडर्स होंगे, एंड उस वेबसाइट की तरफ इशारा करते हुए कई सारे एनिमल्स के नाम बोलता है। देन सुलेमान टोल्ड 2 मिलियन स्पीसीज, दो मतलब करीब 2 मिलियन की प्रजातियां, 2 मिलियन अराउंड मान के चलिए 20 लाख, तो 20 लाख किस्म के आपके मतलब प्रजातियों के एनिमल्स होंगे। इन द नेक्स्ट फिर क्या होता है, जैद ओपन से पेज ऑन हिज कंप्यूटर, जैद तभी अपने कंप्यूटर पे स्क्रीन पे एक पेज ओपन करता है, सुलेमान लुक्स एट इट एंड रीड्स इट, सुलेमान इसके देखता है और पढ़ता है। फॉर हाउ लॉन्ग विल यू बी गॉन, कितने लंबे समय के लिए आप जा रहे हैं। इन रिस्पॉन्स जैद टोल्ड, वेल व्हेन वी गेट बैक वी विल हैव बीन ट्रैवलिंग फॉर एवर फॉर ओवर अ ईयर, वेल व्हेन वी गेट बैक, जब हम वापस लौटेंगे वी विल हैव बीन ट्रैवलिंग फॉर ओवर अ ईयर, करीब हम एक साल की लंबी यात्रा कर रहे होंगे। That is what we think. ऐसा मुझे लगता है जो हम सोचते हैं। I won't be an easy trip. It won't be an easy trip. ये बहुत ही easy trip नहीं होने वाली, बहुत ही आसान यात्रा नहीं होने वाली है। But we will have made a dream come true. लेकिन ये कहीं ना कहीं हमारे सपनों को एक तरीके से सही होने, मतलब हम अपने सपने को सही कर रहे होंगे। सुलेमान, of course, याद, I will be so proud of you. Of course, भैया. भैया होना चाहिए, मुझे आप पे बहुत ही ज्यादा गर्व है, आई विल बी सो प्राउड ऑफ यू, हमें आप पे बहुत ही गर्व होगा। सुलेमान गोज बैक टू रीडिंग एंड लुकिंग एट द पिक्चर्स ऑन द कंप्यूटर, उस कंप्यूटर पे जो कुछ और पिक्चर्स थे ब्रोशर में उसकी तरफ सुलेमान देखता है। देर आफ्टर ही गोज बैक टू द रीडिंग एंड वो अपने कमरे में पढ़ाई के लिए चला जाता है। दिस इज हाउ एंड्स द कन्वर्सेशन बिटवीन द सुलेमान एंड जैद। सो Now you all have to go through this video once more. एक बार दो बार आप एक बार सुन लेंगे तो आप जो explanation है, कुछ words के meanings है, वो आप लोग समझ जाएंगे। So next live class में जो हमारी English की होने वाली है, we will be discussing the get going section, इसमें जो question answers हैं उसके बारे में कहीं ना कहीं हम discuss कर रहे होंगे, क्योंकि already I have explained the things, explained the chapter, और जो विभिन्न प्रकार की जो प्रजातियों के जो पिक्चर्स थे ब्रोशर्स में, ऑल्सो वी विल बी डिस्कसिंग दीज थिंग्स इन द नेक्स्ट लाइव क्लास। सो बी प्रिपेयर फॉर दैट। दैट्स ऑल फॉर टुडे। गुड बाय एवरीवन, टेक केयर प्लीज।